हेलो स्टूडेंट्स, हेलो एंड वेलकम एवरीवन। दिस इज अभिषेक तिवारी हियर। राइट नाउ आई एम गोइंग टू गिव यू द एक्सप्लेनेशन एंड अ शॉर्ट समरी ऑफ द वेरी नेक्स्ट पार्ट ऑफ योर यू नो लिटरेचर द ग्लिम्सेस ऑफ इंडिया इन विच वी आर गोइंग टू सी वन मोर ग्लिम्स आउट ऑफ दीज थ्री। द सेकेंड वन इज कुर्ग, ओके, विच वी आर गोइंग टू स्टडी राइट हियर। Actually, student, Coorg is a district of, you know, it is a district of Karnataka. So, it's a district of, you know, Karnataka, which is very famous, you know, and we, because it lies in the Sahyadri area, okay, coastal, south coastal areas. So here students, this area is famous for you know several things, like you know coffee plantation is approx 30% of the land, okay, and also this area is also famous for the spices, it has a heroic past, okay, and also you know several other things, a rainforest that covers this area, okay. So and in every you know in every rainy season it took a lot of rainfall, therefore you know the visitors keeps themselves away from this place, but the favorable condition which required to stay over this this place, you know, is from September onward, means from September, the September is running, therefore this is the optimum condition of visiting Coorg, okay, which was also known as Kodagu, okay. So this district is also known as Kodagu. So students, aaj hum log Coorg ke bare mein padhne chal rahe hain, Coorg ya Kodagu kehte hain, jo ki Karnataka ka ek district hai, ठीक है, वहाँ पे पड़ता है। एक हिल स्टेशन है, एक बहुत ही वाइग्रेटिंग प्लेस है जहाँ बहुत एनर्जी मिलती है। इसके अलावा जो है कॉफ़ी और स्पाइसेस के लिए बहुत ही फेमस डिस्ट्रिक्ट है। इसका अपना एक हेरोइक पास्ट रहा है। सो स्टूडेंट्स, देयर इज़ अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट वी हैव टू स्टडी इन दिस पार्ट। इट हैज़ अ वेरी सीनिक ब्यूटी, ओके, दिस पार्ट हैज़ यू नो वेरी सीनिक ब्यूटी, you know, and so many things are here, okay, which required actually. This is why it is also called a piece of heaven. This part is also called a piece of heaven. लोग इसको स्वर्ग का टुकड़ा कहते हैं। अपनी सीनिक ब्यूटी के लिए बहुत ही फेमस प्लेस है ये, और बहुत सी ऐसी यू नो यहाँ की सुंदरता है, यहाँ की सुंदर महिलाएँ हैं, वाइल्ड क्रिएचर्स हो गए, मार्शल मैन मतलब बहादुर लोगों की एक पूरी स्टोरी यहाँ कुर्ग में जो है बसी पड़ी हुई है, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, इसके डिटेल्स को हम लोग पढ़ेंगे कि स्टोरी और इसके डिटेल्स को पढ़ेंगे कि किस तरह से Kodagu या फिर कुर्ग फेमस है हिस्ट्री में, और उसका सिग्निफिकेंट क्या है ज्योग्राफिकली और इन्वायरमेंटली, ओके। सो लेट अस सी दिस राइट नाउ एंड लेट्स मूव फर्दर एंड सी व्हाट एग्जैक्टली द scenic beauty, the beauty of people and characters are living there. So let's see further everything right now, okay. So students, start karte hain iska explanation. So Coorg ek coffee country kehte hain isko, famous for its rainforest and spices. Apne rainforest aur spices ke liye place bahut hi famous hai, okay. So let's see. Midway between the Mysuru and the coastal town of Mangaluru, okay. So midway between Mysuru and जिसको Mysuru कहते हैं, and the coastal town of Mangalore, और जो coastal town है Mangalore का, उसके midway मतलब बीच में पड़ता है, sits a piece of heaven that must have drifted from kingdom of God. So it sits a piece of heaven, ये एक स्वर्ग के टुकड़े की तरह स्थापित है, that must have drifted, जो कि drift किया गया, drifted from मतलब being carried along gently by air, जिसको carried along मतलब लाया गया है gently from the kingdom of God, उस टुकड़े को जैसे काट करके ना भगवान की साम्राज्य से उसको काट कर, उस किंगडम से काट करके इसको बसाया गया है।
दिस लैंड ऑफ रोलिंग हिल्स, यहाँ पे एक के बाद एक ऐसे रोलिंग हिल्स हैं, ओके, इज इनहैबिटिंग बाय प्राउड रेस ऑफ मार्शल मैन, जो कि बसे पड़े हैं, बसे हुए हैं, प्राउड रेस जो है वहाँ की एक बहुत ही गर्व करने वाली जाति, मार्शल मैन मतलब जो वॉर में इंगेज होने वाले लोगों से बसी पड़ी है, ब्यूटीफुल वीमेन, सुंदर महिलाएं और वाइल्ड क्रिएचर्स, ये सब इस एरिया की अपनी खूबसूरती है, खासियत है। कुर्ग और कोदागु जिसको कहते हैं, स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका, कर्नाटका का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट कहा जाता है, इज़ होम टू एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, यह एवरग्रीन सदाबहार बारिश के जंगलों का घर है, स्पाइसेस एंड कॉफ़ी प्लांटेशन, स्पाइसेस और कॉफ़ी प्लांटेशंस भी यहाँ बहुत मात्रा में पाई जाती है। एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट कवर 30% ऑफ दिस डिस्ट्रिक्ट, तो जो एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट है इट कवर्स 30% ऑफ दिस डिस्ट्रिक्ट, वो इस डिस्ट्रिक्ट का 30% लैंड कवर करता है। सो ड्यूरिंग द मॉनसूनस, मॉनसूनस के दौरान इट पावर्स इनफ टू कीप मैनी विजिटर्स अवे, ठीक है। सो मॉनसून के दौरान यहाँ इतनी बारिश होती है, इतना पानी फैल जाता है जिससे कि विजिटर्स इस दौरान यहाँ से दूर रहते हैं, ओके, विजिटर्स जो हैं वो इस दौरान यहाँ से दूर रहते हैं। एंड द सीज़न ऑफ जॉय कमेंसेस फ्रॉम सेप्टेम्बर, यहाँ जो खुशनुमा इन्वायरमेंट या मौसम की शुरुआत होती है, उसकी कमेंसमेंट होती है, उसकी घोषणा होती है, वो सितंबर से होती है एंड कंटिन्यूज टिल मार्च, और मार्च तक लगातार चलता रहता है यहाँ पे जो एकदम खुशनुमा वातावरण है। द वेदर इज़ परफेक्ट विथ सम शावर्स थ्रोन इन फॉर गुड मेजर्स, ओके, द वेदर इज़ परफेक्ट, यहाँ का जो वेदर है बहुत ही अच्छा होता है, विथ सम शावर थ्रोन इन फॉर गुड मेजर, जहाँ पे कुछ शावर्स मतलब कुछ बौछारें बारिश की जो है ना ठीक ठाक मात्रा में बरसती रहती हैं। द एयर ब्रीथेस ऑफ इनवाइगोरेटिंग कॉफ़ी, जो यहाँ की एयर है उसमें जोशीले, इनवाइगोरेटिंग मतलब जोशीले कॉफ़ी की महक उड़ती रहती है। कॉफ़ी इस्टेट्स एंड कॉलोनियल बंगलोज, कॉफ़ी के स्टेट्स मतलब बड़े बड़े जो है फार्म्स और कॉलोनियल बंगलोज, अंग्रेज़ों के बनाए हुए बंगलोज, स्टैंड टग्ड अंडर द ट्री, जो कि यहाँ दबे, टग्ड मीन्स दबे होते हैं, अंडर द ट्री कैनोपीज इन द प्राइम कॉर्नर्स, ट्री कैनोपीज मतलब रूफ लाइक कवरिंग थ्रू दैट फ्रॉम शेल्टर, शेल्टर की तरह ऐसे पेड़ों की छाया बन जाती है, तो दैट अंडर ट्री कैनोपीज इन प्राइम कॉर्नर्स, प्राइम कॉर्नर्स पे वो प्लेसेस जो है वहाँ पे पड़े हुए हैं, जो कि एक यू नो कैनोपीज के नीचे छायादार जो है कॉलोनियल बंगलोज हैं, ओके, तो इस तरह से वो उसको बताता है, ओके। आफ्टर दैट द फियर्सली इंडिपेंडेंट पीपल, जो भयावह तरीके स्वतंत्र लोग हैं कुर्ग के, आर पॉसिबली ग्रीक और अरेबिक डिसेंट, डिसेंट मतलब मूल होता है, जो कि अरेबिक मूल के या फिर ग्रीक मूल के संभवतः माने जाते हैं। एज वन स्टोरी गोज, एक कहानी कही जाती है, अ पार्ट ऑफ अलेक्जेंडर्स आर्मी, कि अलेक्जेंडर की आर्मी का एक हिस्सा मूव्ड साउथ अलोंग द कोस्ट, वो तट के किनारे किनारे साउथ की ओर पहुंचा, एंड सेटल्ड हियर, और जा करके यहीं पे सेटल हो गया। व्हेन रिटर्न बिकेम इम्प्रैक्टिकल, जब उनका लौटना अव्यवहारिक हो गया तो वो लोग आकर इसी किसी कोने में मतलब कोस्टल एरिया में जाकर के बस गए थे। सो दीज पीपल मैरिड, इन लोगों ने क्या किया, दीज पीपल मैरिड अमंग द लोकल एंड देयर कल्चर इज अपरेंट इन द मार्शल ट्रेडिशन, तो ये लोग आके यहीं बस गए थे और जो इन्होंने विवाह कर लिया वहाँ की लोकल लड़कियों से, एंड देयर कल्चर इज़ एपरेंट, और जो उनका कल्चर था वो स्पष्ट था इन द मार्शल ट्रेडिशन, योद्धाओं की परंपरा में उनका अपना जो यू नो लोकल और यू जो उनका कल्चर था वो स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ता था। मैरिजेस एंड रिलीजियस राइट्स, इसके अलावा विवाह, धार्मिक दंगे, ये सब चीज़ों में, विच आर डिस्टिंक्ट
फ्रॉम द हिंदूज़, जो कि हिंदुओं से डिस्टिंक्ट था, मतलब कि विशेष था, ठीक है। हिंदू मेन स्ट्रीम, जो हिंदुओं की मेन स्ट्रीम, मतलब जो ट्रेडिशनल विच मोस्ट पीपल फॉलो, मेन स्ट्रीम मतलब वो ट्रेडिशन जिसको बहुत से लोग फॉलो करते हो, तो फ्रॉम द हिंदू मेन स्ट्रीम, जो हिंदू मेन स्ट्रीम थी वहाँ से, द थियोरी ऑफ अरब ओरिजन, जो अरब ओरिजन की थियोरी थी, ड्रॉ सपोर्ट, ओके, ड्रॉ सपोर्ट्स फ्रॉम द लॉन्ग ब्लैक कोट, उन्हें सपोर्ट मिलता था फ्रॉम द लॉन्ग ब्लैक कोट, लंबे लंबे बड़े बड़े कोट्स जो होते थे ब्लैक कलर के, उनसे उनको फ़ायदे मिलते थे, ओके, विथ एन एम्ब्रॉयडर्ड, ओके, सो जिसमें एक एम्ब्रॉयडर मतलब कढ़ाई वेस्ट बेल्ट होती थी, कढ़ाईदार वेस्ट बेल्ट होती थी, वॉन बाई कडावूज, जिसको कडावू लोग पहना करते थे, नोन एज कुप्पिया, और उसको कुप्पिया के रूप में कहा जाता था, ठीक है, कुप्पिया उसको कहते थे। इट रिजेंबल्स द कुफ्फा, ये कुफ्फा मतलब जो कुप्पी होती है उसी की तरह दिखाई पड़ते थे, वॉन बाई द अरब्स एंड द कर्ड्स, कुर्द्स, जिसको अरब लोगों ने और कुर्द लोगों ने पूरा उस क्षेत्र को जो है थका दिया था, या इस तरह से, ठीक है, कुफा वॉर्न बाई द अरब्स, जिन्हें वॉर्न किया गया था बाई अरब्स, अरबों के और कुर्दों के द्वारा, ठीक है स्टूडेंट्स। सो दिस इज़ व्हाट द एक्सप्लेनेशन, इन द नेक्स्ट लेक्चर यू नो व्हेन वी शैल स्टार्ट वी वुड ट्राई टू फिनिश इट अप, तो हम प्रयास करेंगे कि इसके आगे हम लोग फिनिश कर लें इसको, ओके। सो इन द नेक्स्ट लेक्चर वी शैल मीट विद द वेरी फ्रेश टॉपिक, सो अगर आपको ये वीडियो पसंद में आया हो तो आप इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें, ओके। सो आपके पास टाइम बहुत कम है एग्ज़ाम और बाकी चीज़ों को लेकर के, तो आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करिए आप लोग, ठीक है। सो दिस इज़ व्हाट अबाउट फॉर टुडेज़ एक्सप्लेनेशन, थैंक यू, हैव अ गुड डे।